दोस्तों आज हम इस मोबाइल को इस सूतली बम से उड़ा के देखेंगे कि इस मोबाइल का क्या होगा। चलो दोस्तों देखते हैं। पहले मैं इसको टेप से इस मोबाइल के साथ चिपका देता हूँ। दोस्तों मैंने इस सूतली बम को इस मोबाइल पे सेट कर दिया है। अब देखते हैं इस मोबाइल का क्या होता है। दोस्तों आप देख सकते हो फ़ोन का पता ही नहीं चला कहाँ गया। हम इसका आपसे जोड़ने की कोशिश करेंगे दोस्तों आप देख सकते हो इस फोन का क्या हुआ है, इसका कुछ नहीं होता है। आप देख सकते हो दोस्तों। थैंक यू दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। थैंक यू दोस्तों।